वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए। क्या नाम है भाई आपका? तमीम दारी। इलेक्ट्रा की गाड़ी चला रहे हैं? जी जी, कौन अल्हम्दुलिल्लाह। सा मॉडल है? ये तकरीबन 24। वोल्ट है? जी जी, वो कब से चला रहे हैं आप? ये 3 महीने हो गए। 3 महीने। जी जी, तो कैसी चल रही है गाड़ी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी चल रही है। इसकी स्पीड भी माशाल्लाह बहुत स्पीड, 100 से ऊपर स्पीड है इसकी। अल्हम्दुलिल्लाह 100 से ऊपर है इसकी स्पीड। जी जी, अच्छा, ये चार्ज में कितने किलोमीटर चाहिए? ये तकरीबन पहले गियर में चलाएंगे तो इंशाल्लाह 160 170 किलोमीटर चल रही है। अच्छा, वो कहते हैं ना, जो वक्त के साथ बदल जाए वही कामयाब होता है। साइकिल अपने दौर की एक बेहतरीन इजाद थी। फिर वक्त आया मोटरसाइकिल